अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है साथ खैरियत से होंगे, खुश होंगे, अपने प्यारों का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। मैं हूं मोहम्मद हारिस सलीम और आप देख रहे हैं मेरा और आप सबका यूट्यूब चैनल MHS इन्फो, जिसको आप लोगों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना है, बहुत ज़्यादा प्यार दिखाना है। तो भाई आज मैं जिस चीज़ की अनबॉक्सिंग लेकर आया हूँ वो है यूनिवर्सल आई। जैसे मैंने पहले अनबॉक्सिंग एक कर चुका हूँ मैं अलार्म सिस्टम की, ये उससे बेटर क्वालिटी है, वो भी अच्छी क्वालिटी थी मगर ये उसमें थोड़े और फीचर्स हैं। बहुत अच्छी क्वालिटी का है, बहुत अच्छे प्राइस में आ रहा है। अगर किसी भाई को चाहिए हो, इंटरेस्टेड हो तो मुझसे रब्ता कर सकता है। व्हाट्सएप नंबर मेरा नीचे चल रहा है, आप कांटेक्ट करें, प्राइस पूछें, फुल पेमेंट एडवांस होगी, फिर आपको ये 1 से 2 दिन के अंदर अंदर मिल जाएगा। तो भाई इसका रिव्यू देते हैं आपको, क्या क्वालिटी है, क्या मयार है और क्या इसमें ऐसा फंक्शन है कि ये उससे बेटर है। तो भाई क्वालिटी तो उसकी बेहतरीन थी। ये 2 वे अलार्म सिस्टम आ रहा है, तो इसको अनबॉक्स कर लेते हैं हम। तो ये है अलार्म सिस्टम, ये चेक कर सकते हैं आप लोग। ये इसकी एक ट्रे हटा दी हमने। ये सबसे पहले इसका एक रिमोट आ जाता है, जो नॉर्मल रिमोट है। ये आ गया इसका दूसरा रिमोट। 2 रिमोट हैं इसमें, उसमें भी 2 थे मगर इसमें एक अलग है, एक अलग है। तो भाई इसमें जो रिमोट सिस्टम है उसमें सेल भी दिया हुआ है। ये बताते हैं सेल क्यों दिया हुआ है, पहले सारे पार्ट्स देख लें। ये इसकी वायरिंग आ गई, ये इसका यूज़र मैनुअल, चेक कर सकते हैं आप। ये आ गई इसकी अलार्म, ये अलार्म आ गया इसका। और ये आ गई इसकी डिवाइस, बहुत प्रीमियम क्वालिटी की डिवाइस है, ये चेक कर सकते हैं आप। 12 वॉट की है ये, और मैन्युफैक्चरिंग डेट भी लिखी हुई है इस पर, 4/24 की बनी हुई है। ये उससे अच्छी क्वालिटी की है डिवाइस, थोड़ी सी बड़ी है, हैवी है, ये चेक कर सकते हैं। ये इसका सेंसर आ गया, इसमें ग्रिपें दी हुई हैं, ये चेक कर सकते हैं ग्रिपें। ये ग्रिप है एक, और एक ये ग्रिप है। NS प्रोडक्ट्स, ये चाइनीज़ लिखी हुई है, पढ़नी नहीं आती भाई। 2 वे तो भाई ये सिस्टम है इसका सारा। इसके साथ सेल इसलिए दिया हुआ है, ये सेल यहाँ पे फिट हो जाता है, ये चेक कर सकते हैं आप लोग। यहाँ पे सेल फिट हो जाएगा। इसमें दरअसल ये है सिस्टम कि इसमें वाइब्रेशन दी हुई है इस वाले रिमोट में। ये है, अगर आपकी बाइक कोई टच करता है तो ये वाइब्रेट करेगा, ये वाइब्रेशन होगी इससे। इसमें वाइब्रेशन सिस्टम लगा हुआ है, वाइब्रेट करता है ये रिमोट। ये लॉक हो गई, अनलॉक हो गई, और ये चेक करनी है बाइक खड़ी हुई है कि नहीं खड़ी हुई, गायब हो गई। ये भी यही सिस्टम, एक यहाँ से चेक कर सकते हैं, यहाँ से ज़्यादा सहूलत है। तो भाई ये चेक कर सकते हैं आप लोग, ये इसमें यहाँ पे सेल फिट हो जाता है। इसमें वाइब्रेशन वाला सिस्टम है, इसकी क्वालिटी मयार बेहतरीन है, डिवाइस भी थोड़ी बड़ी है। अगर किसी भाई को चाहिए हो तो मुझसे रब्ता कर सकता है व्हाट्सएप पर ही मैं जवाब दे सकूँगा आसानी से, क्योंकि लोग नीचे कमेंट करते हैं। अच्छी बात है, कमेंट करें, आप मुझे रेकमेंड करें किस चीज़ की अनबॉक्सिंग करूं कमेंट में। और अगर किसी को ऑर्डर देना हो तो मुझसे रब्ता करें व्हाट्सएप पर। सही है, तो उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़्यादा से सब्सक्राइब करें, और मुझे जो यूट्यूब पे देख रहे हैं वो भी सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हैं वो फॉलो करें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। मेरा नाम है मोहम्मद हारिस सलीम। अल्लाह हाफिज़।